तो भाई लोगों कैसे हो जा बताओ भैया। बहुत से लोग हमसे जा कहा था कि बंबई में तुम क्या कर रहे हो, क्या तरक्की तुमने कर ली। अच्छा वो पीछे गाड़ी ठाड़ी देख रहे हैं मर्सिडीज। और गाड़ी हमने ले ली है, 2.5 करोड़ रुपए खरीदी है, समझ गए। अब मर्सिडीज पर नजर मत लगा दी, हमने काले रंग की ताई से खरीदी कि नजर ना लगे। तो बंबई में हमने बंगला खरीद लो मन्नत, और जो गाड़ियों खरीद ली है मर्सिडीज जो तुम देख रहे होगे। तो भैया बताओ तरक्की कैसी लगी हमारी, कमेंट में बताओ जल्दी से, हैं जल्दी बताओ।